हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप लोगों को लेवल 3 और 4 खेल के दिखाऊंगा। ये प्लाक अलग से दिख रही थी प्लैंक, तो इसे कलेक्ट कर लो। डोंट फॉरगेट टू ब्रेक द वास। प्लैंक को यूज़ करो। हमें कार्ड मिल गया है डोर ओपन करने का। जो इमेज नीचे बनी है वही ऊपर बनाना है। नेक्स्ट ओपन हुआ है। इसमें भी सेम करना है, जो नीचे इमेज है वही ऊपर बनाना है। कचड़ा की मिल गई हमें एक। पीछे पीछे बैक। यस, गो अपस्टेयर्स। यूज द की। राइट साइड में की चाहिए, बैक। लेफ्ट साइड में जाओ। ये चारों फिगर बन दिख रहे हैं, इसी को यहाँ पे करना है। रिमेम्बर कर लो फिगर्स को। बहुत इजी गेम है और बहुत मस्त गेम है। ये गेम ट्राई करना, ऑसम गेम है। की कलेक्ट करो। Faraway for एंशिएंट एस्केप। आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। लेवल 3 completed। यो स्टार्टिंग लेवल 4। पूरी येलो लाइन को मैच करना है। की कलेक्ट कर लो। पुट द की, पुल द लीवर। की कलेक्ट कर लो। अंदर पॉट्स बैग। सीक्रेट नोट्स कलेक्ट करना मत भूलना। इधर उधर रहते हैं सैंड्स वासेस में, सैंड रॉक्स के बीच में। जो नीचे फिगर बनी है वही ऊपर तीनों वासेस में लाना है। इट्स डन। की मिल गई। सेकंड पजल ओपन। की कलेक्ट करो। राइट साइड में तीनों में सेम फिगर लाना है। इट्स डन। कार्ड कलेक्ट करो। बैक बैक। दोनों कीज को पुट करो। लीवर को ऊपर खींचो। अंदर जाओ। लीवर को नीचे, अंदर जाओ। हियर वास ब्रेक करने का एक पैटर्न है। सी द पैटर्न। First this was, middle one this, then this. If you will break
break the different walls, the walls will come up just like this. ऐसे walls आ जाएंगी और restart हो जाएगा. ओपन हो गया वे. Yeah. Put the board. Level 4 completed. Thanks guys. I hope that you have liked the video.